हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल मुकुंद ठाकुर ऑफिशियल। दोस्तों आज मैं आप सभी को बिसहरिया से लेकर नेमुआ तक का वीडियो रेलवे स्टेशन का दिखाऊंगा। आज कितना काम कहां पे हुआ है, कितना बाकी है, वो सारा वीडियो मैं आपसे। देखिए मैं नेबुआ के पुल के पास पहुंच गया। ये वही पुराना पुल है जिस पर छोटी लाइन की गाड़ी चला करती थी। आगे आपको स्टेशन भी नेबुआ का आ रहा होगा। यही वो पुल है जिस पे छोटी लाइन की गाड़ी पार हुआ करता था। और ये ट्रैक था जिससे होकर छोटी लाइन की ट्रेन जाया करती थी। अब ऊपर करके थोड़ा साइड में बनाया गया, ऊंचा करके। और यही वो पुल है, इससे मैं होकर उस पार जाऊंगा। तो चलिए उस पार देखते हैं कितना नेबुआ में काम हुआ है, क्या क्या हुआ है, क्या सब बाकी। और यही पुल है, वो देखिए। आप पुल पे से मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। ये देखिए मैं पुल के ऊपर चढ़ गया हूँ। इसका भी पूरा वो टाइट नहीं किया गया है, थोड़ा डर होता है चलने में। फिर भी मैं आप लोगों को चल के दिखा रहा हूँ पुल का ये नज़ारा। अब मैं थोड़ा दिक्कत हो रहा है हमको, तो उस साइड से हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि यहाँ पर वो जो होता है पैर चलने वाला वो नहीं दिया गया है, तो थोड़ा डर होता है। तो मैं आपको उस साइड जाके फिर वीडियो आप लोगों को दिखाता हूँ। यही वो पुल है, देख सकते हैं। मैं अभी पुल के ऊपर में खड़ा हूँ, कितना नीचे गहरा है, इसलिए मुझे थोड़ा डर भी लग रहा है। तो इसीलिए मैं आपको उधर पार होके, वो देखिए चिकना की तरफ लाइन गई हुई है, वो देख सकते हैं मेरे हाथ की साइड में, चिकना की तरफ गई है। और इधर स्टेशन बन रहा है नेबुआ का, वो आप लोगों को नजर, मिट्टी का काम हुआ है। चलिए इधर भी हम लेके चलेंगे। देखिए दोस्तों, अभी मैं इसी पुल से होकर आया हूँ। थोड़ा आने में मुझे डर लग रहा था, लेकिन चलिए मैं, कोई बात नहीं, आप लोगों के लिए। चलिए मैं आगे नेबुआ तक जाऊँगा, इसीलिए मैं दिखलाने के लिए इस पर पार होके आया हूँ। और ये बहुत ऊंचा पुल है, मुझे डर लग रहा था, फिर भी ये मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये नेबुआ का प्लेटफॉर्म है। अभी इस पर मिट्टी देना बहुत बाकी है, अभी बहुत नीचे है मुझसे। और इधर पटरी लगाए जाएंगे, इसीलिए मिट्टी का एक रंग होगा। उसके बाद फिर इस पे डस्ट गिराए जाएंगे, उसके बाद इस पे स्लीपर रखा जाएगा, फिर पटरी, उसके बाद फिर पटरी के बाद रखा जाएगा, उसके बाद माल ट्रेन आएगी, उसके बाद ही कुछ। अभी इधर बहुत काम बाकी है। और पुल भी बाकी है, एक पुल मेरे सामने है, तो वहाँ का वीडियो मैं आप लोगों को दिखाऊँ। ये देख सकते हैं, ये मैं अभी नेबुआ के प्लेटफार्म पे चल रहा हूँ। तो चलिए दिखलाते हैं, मैं दिखलाता हूँ। ये देखिए मैं अभी खड़ा हूँ नेबुआ के प्लेटफार्म पे, नेबुआ हॉल्ट पे। देखिए इधर मिट्टी का काम चल रहा है, और इधर पटरी लगाए जाएंगे। ये जो आप देख रहे हैं, इधर भी थोड़ा मिट्टी देना बाकी है, तो इधर भी लगाए जाएंगे। और ये मेरे पीछे में आप देख सकते हैं, ये प्लेटफार्म होगा, जो कि जिसमें उसको अभी काम अभी बहुत बाकी है। फिर भी अभी मिट्टी का काम चल रहा है, मिट्टी देना और बाकी है। ये देखिए मैं अभी नेबुआ के प्लेटफार्म के पास हूँ। ये यहाँ पर स्लीपर और पटरी। ये देखिए मैं अभी प्लेटफार्म पे चल रहा हूँ। अभी इसमें मिट्टी का काम बाकी है। और ये वही पुराना हॉल्ट है, यहीं पे लोग यात्री इंतज़ार करते रहते थे। ये देख सकते हैं नेमुआ हॉल्ट इस पर लिखा हुआ है। देखिए इधर आपको तीर का निशान नज़र आ रहा होगा, जो कि चिकना की तरफ
गया हुआ है और उधर भी वो पुराना वन कार्यालय जिसमें स्टाफ लोग। ये देखिए नेबुआ स्टेशन का बोर्ड, जो पुराना बोर्ड लगा हुआ था उस पे नेबुआ लिखा हुआ है, उतना स्पष्ट नहीं हो रहा है। ये वही पुराना बोर्ड है नेबुआ स्टेशन। देखिए पुल में हाथ लग चुका है, मिट्टी सब छोड़ दिया गया है। देखते हैं कब तक बन के तैयार होता है। इधर देखिए मजदूर सब लगा हुआ है, देखते हैं कब तक शुरू होता है। अभी तक के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। और तब तक के लिए इतना ही, बाय बाय, जय हिंद। हमें ऐसे प्यार देते रहिए तो हम आगे भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाते रहेंगे। हमारा अगला वीडियो होगा चिकना भुट्टी बलान से लेकर और फिरोजगढ़ से होते हुए घुंगरडिया के पुल जहाँ बन रहा है वहाँ तक का अगला वीडियो होगा। उसके बाद घुंगरडिया का होगा, तो इसीलिए हमारे चैनल को प्यार देते रहिए। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।